गाइस क्या होगा जब हम एक आईफोन को ड्रिलिंग मशीन से ड्रिल करेंगे तो। और वीडियो को एंड तक देखा तो आप देख सकते हैं एक ब्रांड न्यू आईफोन 13। सबसे पहले हम एक चाइनीज फोन को ड्रिल करते हैं और जैसे ही हमने ड्रिल करना स्टार्ट किया तो कीपैड फोन के डिस्प्ले में क्रैक्स आ जाते हैं। चलिए अब हम आईफोन को ड्रिल करते हैं और जैसे ही हमने ड्रिल करना स्टार्ट किया आईफोन को कुछ भी नहीं हुआ, लेकिन स्क्रीन पर एक छोटा सा निशान पड़ जाता है। गाइस आईफोन 13 जीतने के लिए अपना नाम कमेंट बॉक्स में लिख दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। आप में से किन्हीं 4 लकी विनर्स को मिलेंगे आईफोन 13।